तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू गेम प्ले। आज की वीडियो के अंदर हम करने जा रहे हैं स्कूल ऑफ फ्लोडिंग तो पहुंचते सीधा पहाड़ पे। तो हेलो गाइस, हम पहुंच चुके हैं, क्या बोलते हैं तो यहाँ पहाड़ पे, पहाड़ के पास। और पहाड़ पे चढ़ाएंगे। सबसे पहले हम स्कूल चलते हैं नीचे, क्योंकि वाटर प्रूफ कपड़े हैं अपने एंड स्कूटी वाटर प्रूफ है, ये साबित हो गया। और यहाँ से थोड़ा स्लो लेते हैं, क्योंकि अगर फास्ट लेंगे तो हम गिर जाएंगे। उसकी अपलोडिंग टेस्ट कर रहे हैं क्या स्लो में होती है कि नहीं होती। अगर फास्ट में करानी है तो बोलो, ऑफ-रोड ही बोलेंगे भाई। टाइटल में स्कूटी ऑफ-रोड इंडियन बैकग्राउंड 3D डालूंगा। स्लो या फास्ट नहीं डालूंगा। अगर सब फास्ट डालूंगा तो हमने स्कूटी ऑफ-रोड फास्ट इंडियन बैकग्राउंड 3D ऐसा डाला करूँगा। इसमें मैं स्टूडेंट डालता। तो गाइस अब हम नीचे लेके चलते हैं एंड हम जो है गाइस क्या बोलते तो एक ट्रेन में अब टूर करेंगे। गाइस हम एक ट्रेन की वीडियो बनाने सोच रहा हूँ। मैं पूरा ट्रेन से पूरा सफ़र करूँगा एंड गाइस एंड गाइस मैं उसकी वीडियो बनाऊँगा। मैं इंडियन क्यों बोल रहा हूँ गाइस भाई, तो इस वो अंदर गाइस के जा रहा है। तो माय गॉड, फिर से नदी में से स्पीड ड्रिफ्ट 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 हमने कल किया यार, इतना मज़ा आया गाइस ड्रिफ्ट करने में। यहाँ पे इतना मज़ा आ रहा है ड्रिफ्ट करने में। यहाँ से फुल जिसमें मज़ा आ रहा है ड्रिफ्ट करने का, मज़ा नहीं आता है पर ड्रिफ्ट करने का मज़ा आ रहा है भाई। अच्छा वैसे हम जो भी नई नई चीज़ें लेंगे उससे हम ड्रिफ्ट यहाँ पे हिट करेंगे। तो कोई है तो मस्त स्कूटी है। तो अब क्या करें, अभी अभी वीडियो एंडिंग करना है भाई, अभी तो और मज़ा करना है। ब्रो जंप भाई, बहुत बहुत मस्त मस्त जंप थी। मस्त जंप है वैसे, मस्त जंप मस्त। ओके ओ भाई, भाग तो रही है अरे पहाड़ पे, लेकिन फास्ट ऐसे नहीं, ऊपर नहीं जाना फास्ट वाले रास्ते पे, थोड़ा थोड़ा देर से। ओके तो गाइस अब लेके चलते हैं नीचे की तरफ। मिस नीचे तो देखो, नीचे नीचे यहाँ से कुछ चिंग गई। ओ नो, मैंने बचा लिया यार। तो कैसे हम, ओ भाई रियली। तो वैसे हम आज के वीक से है ना, इस पानी के उधर जाएंगे हम, इधर वाले कोर से, कोर से यहाँ से जाएंगे सर सर पहुंच गए गाइस। तो गाइस हम आज के वीडियो के अंदर इतना रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करना एंड गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड गाइस इस वीडियो को शेयर भी करना। तो गाइस बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वाचिंग गाइस, बाय गाइस। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।